अब तक न्यूज सर्वांचे है। जोन क्रमांक आठ कर्मचारी स्वागत अधिकारी यांची बघायची भूमिका शास्त्रीनगर परिसर मध्ये माजी परिवहन अध्यक्ष सलीम भाई पामा यांच्या घरासमोरील रोडवर ड्रेनेज लाईन चोको पोहून सांड पाणी बाहेर येत आहे होळी आणि रमजानसारखा पवित्र महिन्यामध्ये लोकांना नाहक त्रास होत आहे आणि परिसरामध्ये ये करणाऱ्या नागरिकांना पण खूप मोठा त्रास होत आहे त्यासाठी हे पाहून एक हलक सामाजिक संघटनाकडून गेल्या महिन्याभरापासून निवेदन देऊनसुद्धा ड्रेनेज लाईनचा काम होत नसल्यामुळे ड्रेनेज लाईन चोखप होऊन सांडपाणी लोकांच्या घरामध्ये शिरला आहे व परिसरामध्ये घाणीचे साम्राज्य व आरोग्य धोक्याचे परिणाम होत आहेत या ठिकाणी कष्टकरी कामगार वर्ग व महिला वयोवृद्ध लहान मुलांना शाळकरी लहान मुलांना या वासेचा व घाण पाण्याचा त्रास सोसावा लागत आहे अधिकाऱ्यात कर्मचारी यांना सांगून सुद्धा हे लोक लक्ष देत नाही व कामही करत नाहीत येत्या काळात इथल्या लोकांच्या आरोग्यावर मोठ्या परिणाम होऊ शकतो व त्याची जीवाशी खेळ होऊ शकतो बघा अब्तक न्यूज सोलापूर मैं अजहर नदार खिदमत खल को सामाजिक संगठना शहर और जिला अध्यक्ष पिछले दिनों में जो है अभी जो ड्रेनेज लाइन जो चकअप भी है इसके बारे आ, में क्षेर सागर साहब को निवेदन दिया गया था निवेदन देने के बाद वहाँ के जो अधिकारी लोग हैं आकर सिर्फ देख कर जो है देखने की भूमिका कर रहे है क्या इसका काम तो कुछ हुआ नहीं क्योंकि आज जो है नल आने के बाद फिर से ड्रेनेज लाइन लैम छुर् छुपा हुई है और गंदा पानी बाहर निकल के आ रहा है अभी रमज़ान का महीना शुरू है सभी लोग रोजे रोजे रहते हैं रोजे रहने के बावजूद ये धान पानी का त्रास इतना सचना लगता है कि ये अधिकारी देख दुर्लक्ष कर रहे सीधा सीधा दुर्लक्ष कर करें इतने बार बताने के बावजूद भी जो है निवेदन देने के बावजूद भी ये लोग जो है इस पर काम करने के लिए तैयार नहीं अभी हम दो से तीन बार निवेदन दे चुके हैं दूसरी बार लोग आकर देख चुके हैं अभी हम निवेदन वगैरह नहीं देंगे सीधा ये जो धान पानी जमा करेंगे और धूम क्रमांक आठ के जितने जितने भी पदाधिकारी हैं इनके जो भी जो लोग कुर्सियों पर बैठे हैं उस पर ही पानी लाकर हम फेंकेंगे ऐसा मैं इस निवेदन से करना चाहता हूँ ताकि क्योंकि यहाँ पर धान इतना पानी धान है कि इसकी वजह से लोगों को तकलीफ़ हो रही है छोटे छोटे बच्चे खेलने वाले बच्चे हैं ये पानी की वजह से बाहर आ नहीं पाते हैं लोगों को आने जाने के लिए तकलीफ हो रही है जो है महापाली के जो अधिकारी सुन क्रमांक अधिकारी खाली बगा बाकायसा अन खुशी और बसायसा इतना काम उन्होंने कर रहे हैं बाकी का फ़ोन लगाने का के बाद कोई फ़ोन उठाता नहीं यहाँ तक कि जो इस इस एरिया के जो कामगार है वो तो सीधा साफ कहते हैं कि ये एरिया हमारे इलाके में नहीं आता कि हाथ ऊपर करते हैं काम करने के लिए बुलाओ तो ऊपर करते हैं अगर कोई पैसे देता है तो उनका काम पहले करके जाते हैं अगर ये लोगों पर अंकुश लगाकर अपने झून जो अधिकारी साहब हैं श्री सागर साहब से मैं निवेदन करता हूँ कि उनके ऊपर अंकुश लगाकर ये काम जल्द से जल्द कर कर ले नहीं तो आने वाले दिन में अगर लाइन फिर से चौकअप होंगी तो ये पानी भरकर झून क्रम आठ में भी फेंका जाएगा और आने वाले दिनों में ये पानी लेकर महानगर पालिका के गेट पर भी बैठकर आंदोलन किया जाएगा मैं इतना कहता हूँ जय हिंद जय महाराष्ट्र